हेलो दोस्तों और कुल्लू चैनल स्वागत है। तो सर आज हम इसका आया हुआ है होम थिएटर, जो कि साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा पेन ड्राइव नहीं आ रहा है, तो चलिए देखते हैं क्या फॉल्ट है। साउंड चलो भी नहीं आ रहा है, रिफ्रेश करके, ठीक है। देख सकते हैं तो इसका मतलब आईसी गर्म हो रहा है, ठीक है। इसलिए जल गया है, तो हम आईसी चेंज करेंगे, ठीक है। तो ये TDA 2030 का आईसी लगा हुआ है, ठीक है। अब वोल्टेज चेक करके आईसी नाप लेना, ठीक है। एक ग्राउंड में ट्रांसफॉर्मर जो बीच वाला तार लगता है, और इसलिए इस पर ना बड़ा, ठीक है। इसमें माइनस यहाँ पर प्लस वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। तो वोल्टेज चेक कर लेना, उसके बाद आईसी चेंज कर लेना, ठीक है। तो चलिए हम 3 आईसी चेंज कर लेंगे, ठीक है। देख सकते हैं इसका पुराना आईसी है, देख सकते हैं। ठीक है 2030 का। तो ये नाम चेंज कर लिया है, इसलिए ये जल गया था। अपना जॉब करेंगे क्या है, इसलिए यहाँ पर कैपेसिटर फट गया है। इसलिए जो ये है, ये देख सकते हैं ये, तो ये हम लगाए थे। तो हम लगाए 104 J का, तो ये 224 J का था 2 का, ठीक है। तो हमने ये लगा लिया, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर जो रेजिस्टेंस जल गया था, तो 2 ओम का लगा लिया, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरा आउटपुट गया है स्पीकर का, ठीक है। जाकर ये रजिस्टर है, ठीक है। ये 2 मिला है, चलिए टेस्ट कर देते हैं। जैसे साउंड लगा है, ठंडे बजाते हैं। तो इसके बाद आज इतना इंटरनेट